कप सिरप कंपनी के जो मालिक है, आज उन्हें यहाँ परासिया पुलिस लेकर आई है। आप क्या मांग कर रहे हैं? और मेरी तो यही मांग है, यही चाहता हूँ वो कड़क से कड़ी सजा मिले और इनके घर पे भी बुलडोजर चले, इनकी कंपनी पे बुलडोजर चले, इनकी संपत्ति जितनी भी सब जब्त की जाए सरकार द्वारा। यही मैं मांग करना चाहूँगा। अच्छा, ये बताइए कि आपको जो ऑटो था आपका बिक गया था, फिर वो ऑटो आपको वापस मिल गया? जी, जो मेरा ऑटो बिक चुका था, उमंग संगार जी ने मुझे ऑटो वापस दिलवा दिया है। कल ही दिलवाया है उन्होंने। कितने रुपए उनने दिए थे इसके लिए आपको? मैंने ऑटो बेचा था 1 लाख रुपए में, और जिससे मैंने वापस ऑटो लिया उन्होंने 1,20,000 रुपए में ऑटो लेकर वापस किया है, जो मुझे उमंग संगार जी ने पहुँचवाए थे।